आगे। जरा रुक जाओ, ऐसे थोड़ी मिठाई दे दूंगा। मेरा मतलब है साथ चाय भी तो होनी चाहिए ना। तुम लोग अपना अपना काम शुरू करो, मैं तुम्हारे लिए गरम गरम सी चाय बना के लाता हूँ, फिर चाय के साथ रसगुल्ले खाना। ठीक है, चलो भाइयों काम शुरू करते हैं। ये मैं यही रख के जा रहा हूँ, छेड़ना नहीं है, ये इस पे बाबा जी का दम हुआ पड़ा है। काम शुरू करो तुम। अच्छी खुशबू आ रही है यार। आज इन हरामखोर मिस्त्रियों को मिर्चों वाले रसगुल्ले खिला के सबक दूंगा। पहले ये पानी वाला कूलर छुपा देता हूँ। उस्ताद चाय से पहले थोड़ी सी मिठाई चख लेते हैं। छोरे मिठाई खाने का तो मेरा भी मन कर रहा है, लेकिन सब्र कर, सब्र का फल मीठा होता है। उस्ताद रसगुल्ला तो वैसे भी मीठा होता है। मिस्त्री उस्ताद, मुझे एक आइडिया आया है। फर्श बनने के